ये चिड़िया कोई नॉर्मल चिड़िया नहीं है। इन्हें ऑयल बर्ड बोला जाता है क्योंकि लोग इनकी बॉडी से निकलने वाला जो ऑयल होता है ना, उसका यूज़ करते थे, मार दिया करते थे। क्यों? इनके ऑयल की वजह से। उन्हें लगता था कि इनका ऑयल बहुत ही ज़्यादा ह्यूमन बॉडी के लिए अच्छा है। और ये चिड़िया किसी पेड़ या फिर किसी घोंसले में वैसे नहीं रहती जैसे और पक्षी रहते हैं। ये गुफाओं में रहती हैं जैसे चमगादड़ रहती हैं वैसे, और ये रात में ज़्यादा एक्टिव रहती हैं चमगादड़ की तरह ही। बट ये चमगादड़ से बिल्कुल भी रिलेट नहीं करती हैं। खाने में ये सिर्फ फ्रूट और सीड्स ही खाती हैं, मांस या फिर कोई और चीज़ नहीं खाती। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर सकते हो और मिलते हैं अगली वीडियो में।